दोस्तों एक गरीब बच्ची काफी उदास होकर बैठी होती है और उसको काफी जोर से भूख लगी होती है। तभी अचानक से वहाँ पर एक अमीर लड़की आ जाती है और इस बच्चे को देखकर बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाती है। फिर ये लड़की अपने जेब से कुछ पैसे निकालती है और उस छोटी सी बच्ची को दे देती है और वहाँ से चली जाती है। और तभी अचानक से इस बच्ची के हाथ में पैसे देखकर एक बिल्ली दौड़कर उसके पास आ जाती है और ऐसा देखकर बच्ची समझ जाती है और तुरंत जाती है दुकान पर, वहाँ से कुछ खाने वाली चीज ले आती है। और फिर ये छोटी बच्ची देर न करते हुए उस बिल्ली के सामने पाउच को फाड़ देती है और यह बिल्ली बहुत ही मजे से खाने लगती है। दोस्तों एक पिता ही ऐसा होता है जो आपकी खुशी के लिए अपनी जिंदगी की सारी कमाई दांव पे लगा देता है। तो आज उस पिता के लिए लाइक सब्सक्राइब जरूर करके जाना और कमेंट में आई लव पापा भी लिख दोस्तों और फिर यह गरीब बच्ची उस बिल्ली को ढेर सारा प्यार देती है और उस बिल्ली को अपने घर लेकर चली आती है।